इसके पूरी इंजन केसिंग पूरे धोकर क्यों इसका पुराना आइटम भी दिखा दूँ। गाड़ी का फर्स्ट लुक दिखा दूँ मेरे को। 2017 की क्या की रना गाड़ी है, देख सकती 50,5817 किलोमीटर गाड़ी रन हुई। मीटर रन अभी रनिंग है। वो गाड़ी की कंडीशन अच्छी है। ये मामूली ये सभी मारा गिरा पड़ने का रख लेने वाले ऊपर डिपेंड रहता क्यों रख लेती हैं वो। अब इसमें देखो बोर का काम एक अच्छा हुआ इसमें मेरे ख्याल से। ऑयल गेल क्या भी कम हुआ था नहीं इसमें, देख सकते हैं पूरा पिस्टन टीपी की डाली है इसमें। बोर गिर करें ऑयल गेल क्या भी कम हुआ नहीं। 25 नंबर को है पिस्टन, देखे आप खोल को चेक करें। ये मट्टी गिट्टी पड़ी नहीं ना को बोल को कवर उड़ा को रखा था मैं। ये इसका को देखो टाइमिंग चेन एक नवी डाली पैड़ा में पूरे देख सकती हैं तुम्हें, पूरे डीप में गड़े पड़ गई हैं पैड़ा में। वो जैसी इंजन खोला था पैड़ा में एक चेंज कर रहा हूँ। इसके मेन बेरिंग का बहुत ख़राब साउंड था और क्रैंक का भी साउंड ज़्यादा था। इसमें साउंड भी है, इसमें देख सकते हैं, दिखा दूँ साउंड में। ये हीट बस ज़्यादा मार ले रहा था साउंड। साउंड में एक ले खासी वो मार को चेक करने नहीं आ रहा। क्लच असेंबली लगा भी चेंज करे ने, देख सकते हैं। क्लच असेंबली भी पुराना है इसमें। क्लच प्लेटा में डालेंगे तो क्लच प्लेटा में नहीं डाली है इसमें। पूरे बेल्ला पूरे गड़े पड़ गई हैं इसमें, देख सकते हैं। प्लेटा भी जाने वाले छे। अब रिसेंट में मैं काम कर दे रहूँगा तो पूरे जाने वाले छे। प्राइम गियर लगा भी चेंज करेंगे। गाड़ी में कंफर्टेबल वो फीलिंग ही नहीं है। गाड़ी शाइन का फीलिंग ही नहीं था। ये पूरा A to Z गाड़ी का वाटर वॉश करा को इंजन पूरी फिट करना। ये बोर हेड का क्या भी काम नहीं है, बोर हेड ओके है, देख सकती। ये दूसरा क्रैंक असेंबली, ये बेरिंग गिरिंग सभी चेक कराया, बेरिंग गिरिंग पूरे ओके हैं। आप साइड भी चेक करा, वो भी ओके है। ये क्रैंक असेंबली गाइक चेंज कर रहूँगा तो ये ओरिजिनल ऑफसेट नहीं मिलता तुमना बाहर। तुमना मिलता का तो अरोमा कंपनी का मिलता, नहीं तो दूसरे कंपनी के मिलती हैं। यहाँ लगा मैं ही देखी सो अरोमा कंपनी के 90% मिलती हैं सो। इसकी रबर किट भी गई थी, रबर किट भी चेंज करा इन्हें, देख सकते हैं। रबर किट भी पूरा चेंज करो। अब आगे देखो इसका पूरा आइटम ले लेको मैं, देख सकते हैं। ये प्राइम गियर 630 रुपये MRP है इसका। या गो टाइमिंग चेन के पैड़ा, ये क्या बहुत ज़्यादा महंगे नहीं, खासकर को है ना 90% आदमी ये पैड़ा चक्कीच करते ने, ये जलती हैं अच्छे हैं देख सकती। 40 रुपये ये एक पैड है। या को 50 को 8 रुपये, दो मिले तो 100 रुपये में ओरिजिनल पैड़ा मिलती है तुम्हें। 100 रुपये बहुत ज़्यादा कीमत के नमे। ये देख सकते हैं टाइमिंग चेन 162 रुपये ओरिजिनल टाइमिंग चेन। ये आगो देखो 60 रुपये ऑयल सील किट पूरी आती है तुम्हें। क्लच कैम के, स्पॉकेट की, गियर की, किकर की पूरी सेट। ये आगो पैकिंग किट। ये आगो देखो क्लच असेंबली FCC कंपनी का, तुम्हें ओरिजिनल लिए तो भी FCC कंपनी का चीज तुमने मिलता सो, देख सकते हैं। अंदर डीप में नाम दिख रहा हूँ, पीछे में गामी नाम नहीं है इसका। और ओरिजिनल पेपर प्लेट का असेंबली, तुम्हें ये असेंबली लेना होगा तो 1400 या 1600 के अंदर बाहर असेंबली है ओरिजिनल। ये सभी आइटम है ना ओरिजिनल ही कम रेट पड़ती हैं तुम्हें डायमंड ले लेके, वो ले लेके, ये ले लेके तो MRP वही शोरूम के रेट से भी ज़्यादा रेट रहता हो। सामान है ना ज़रा धुंड को ले लेगा तो परफेक्ट काम होता। काम कराने का रात भी है ना मुलाजे में करे बाद क्या भी करने नहीं आता। अपने तेरे आंगने काम करे के बाद क्या भी नहीं आता होगा तो भी बोलने भी नहीं आता। वो क्या बोलते ना ऐसा हो जाता है।
अबे फटाफट है ना फिटिंग का भी वीडियो इसमें पूरा गाड़ी स्टार्टिंग पूरा क्यों होती गाड़ी तुम ना पूरी ओके शोरूम की गाड़ी की तरह फील आना तुम ना गाड़ी वो टेप गाड़ी रेडी कर को देना है इनको। मेरा काम अच्छा लगा तो लाइक करो शेयर करो हुआ तो सब्सक्राइब करो। इसमें 3 वीडियो भी आती तुम ना एक फैशन फ्रो का है बाकी का और एक कोसा की वीडियो एडिटिंग करी मैं वो मैं भी खालीज करा नहीं मैं ये ऐसा प्रॉब्लम होने से देखेंगे इंशाल्लाह तुम ना हुआ सोता कंटिन्यू वीडियो डाल दूँ मैं। मेरा काम अच्छा दिखा तो लाइक करो शेयर करो हुआ तो सब्सक्राइब करो। डिस्क्रिप्शन में नंबर डाले रहे तो मैं देखो मेरे कांटेक्ट कर लेने का रहा तो मेरे गैरेज को काम कराने का रहा तो करा ले सकती। मेरा नंबर डाले रहे तो हुआ तो फ़ोन करो फ़ोन कर को चाहो। मेरा एड्रेस आपको है ना दावणगेरे बेतूर रोड हल्ली मरा सर्कल गति नहीं तो इमाम नगर सर्कल गति एकों क्रास के सामने है। बेतूर रोड एकों क्रास के सामने है 600। मेरे बाजू एक नंदिनी पार्लर को एक दूध का दुकान है दुकान के बाजू मेरी गैरेज है सब। तो मैं बेतूर रोड में आपको दादू की गैरेज कहाँ आएगा तो कौन होते भी तुमने लगा को दिखाती या तो बुला लगा को छोड़ जाती है। देखेंगे इंशाल्लाह पूरा वीडियो देखो। गाड़ी पूरी फिटिंग सब होगा। इंजन का वीडियो बनाने नहीं हुआ वजह से पूरा सर्विस गिरीस देख सकते हैं पूरा क्लीन से है ना सर्विस करा हुआ। गाड़ी स्टार्ट कर को साउंड सुना दो ना पूरा अप टू डेट हो गई। ग्रिपरा पूरे चेंज कर गो पूरे केबला आयल कर गो पूरा ओके होगा। गाड़ी भी चला के देखा बहुत स्मूथ है। इसका पुराना सामान दिखा दूँ देखो ये देख सकती हैं एक प्राइम गियर ये पूरा टाइमिंग चेन के पैड़ा ये टाइमिंग चेन ये आपको पूरा क्लच असेंबली ये पूरे इसके आइटम लगाया था दिखाया था मैं तुम्हें। ये पूरा क्रैंक असेंबली ये तो ओरिजिनल सामान डाले तो है ना गाड़ी है ना मक्खन है तो है गाड़ी एकदम मस्त है गाड़ी। मेरा काम अच्छा लगा तो लाइक करो शेयर करो हुआ तो सब्सक्राइब करो।